साहब आज की क्या सूरत हाल है? जोर की बारिश हुई है। अच्छा, बारिश तो पहले क्या वाकया गुजर चुके हैं? ये इतनी जोरदार धारी है कि दुकानदार दे पड़खच्चे उड़ रहे हैं, मिठाई उड़ रहे हैं। ठीक है, गुड्डे निकल गए सारा। अच्छा बारिश कोई छोड़ दे भारी देंगे, कोई लुके पे डाली। ठीक है, बारिश का इम्कान कितना फीसद है? तकरीबन 100% बारिश का इम्कान बारिश से शरीर बारिश होने का खतरा है। ठीक है, क्या कुछ पाकिस्तान की आवाम को कोई पैगाम देना चाहो? वही हालात दे क्या तहफ़्फ़ुज़ात वैक्सीन लगावे दी कि नवाज हम ना वदे बगैर वैक्सीन दे हम भेज दे लोगों को हम खवावे दे वायरस से मारी पे बने ए दी शक्ल ही वायरस इनके खिलाफ क्या एक्शन की दावा है? अच्छा वो खबर नहीं लगे वायरस वाले हम अच्छा ए नाल का को बिले बैठो पप्पू साहब ये तो हमारे साहब तू साइदे वाले तो ये वाला वाले में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज दी ताज़ा सूरत हाल कोट मिठाण दरबार फरीद के हवाले नाल मौसम इंतहाई संगीन थी चुके और इतों की जी मौसम की सूरत हाल है शदीद बारिश का इम्कान है 100%। जिमें कि भाई मजाक के दसेंदे पे हैं ज़ायरीन ही टाइम बहुत परेशानी की सूरत हाल है क्योंकि दरबार फरीद की मार्केट ही टाइम बंद थी चुके हैं और ज़ायरीन जड़े इंतहाई परेशान थे वदन लोग अपने दुकानें को बंद करेंदे पैन क्योंकि अंधारी दे नाल सामान खराब थी वेंदे। तुसा देख सकते हो ये दुकानदार है मजीद साहब। संगीन सूरत हाल है टाइम शह का फट्टा हाल लेकिन शह सारी उठ गई है और लोगों के इतना के छोटे छोटे कारोबार हैं दरबार फरीद के नाल वाबस्ता। आज डेट 15/6/2021 है। मौसम की सूरत हाल इंतहाई खराब की चुकी है।